कच्छ की धरती पर बसा सैकड़ों साल पुराना रोहा फोर्ट कभी यहाँ वीरों का डेरा हुआ करता था। ये किला सिर्फ ईंट और पत्थर नहीं, एक समय की गवाही है जहाँ बहादुरी, बलिदान और इतिहास ने मिलकर कहानियाँ रची। बरसात के मौसम में जब बादल इसके ऊपर से गुजरते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कुदरत खुद इसको सलाम कर रही हो। हरियाली, ठंडी हवा और चुपचाप खड़ी ये दीवारें सब मिलकर एक अलग ही सुकून देती हैं। शहर की भीड़ से दूर अगर कुछ पुराना और शांत और खूबसूरत देखना है तो एक बार रोहा फोर्ट जरूर आओ।